ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਯੂਟਿਊਬ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ। ਦੋਸਤੋ, ਲਾਈਵ ਸੈਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੁਝ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਐਂਡ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ। ਦੋਸਤੋ, ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾਸ ਜਿਵੇਂ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਕੋਵਿਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਕਿ ਵਿਜ਼ਟਰਸ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਕੁਝ ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਚੁੱਕੀਆਂ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਕੇਸ ਸੀ ਉਹ ਕੱਢਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ ਸੀ। ਐਂਡ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਰੈਗੂਲਰ ਐਕੁਇਰੀ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਿ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੀਸੈਂਟ ਰਿਜ਼ਲਟ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਜ 6 ਮੈਡੀਕਲ ਮੈਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਹੋਏ ਨੇ, ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਕਦੋਂ ਕਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫਾਈਲਸ ਲੌਜ ਹੋਈਆਂ ਸੀ। ਦੋਸਤੋ, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਮੈਡੀਕਲ ਆ, ਇਹ ਮੈਡੀਕਲ ਇਸ ਵਕਤ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦਾ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਾਈਲ ਲੌਜ ਦੋਸਤੋ ਹੋਈ ਸੀ 17/11, ਯਾਨੀ ਕਿ 17 ਨਵੰਬਰ 2020 ਨੂੰ। ਫਰੈਸ਼ ਕੇਸ ਸੀ ਇਹ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਈਲ ਲੌਜ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਤਕਰੀਬਨ 1.25 ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਾਈਲ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਡੀਕਲ ਰਿਸੀਵ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਡੀਕਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਭੇਜ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਸਪੋਰਟ ਰਿਕੁਐਸਟ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਦੂਸਰਾ ਮੈਡੀਕਲ ਦੋਸਤੋ ਆਇਆ ਜੀ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਫਾਈਲ 13/11/2020 ਨੂੰ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਰੀਅਪਲਾਈ ਕੇਸ ਸੀ ਇਹ ਦੋਸਤੋ, ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ 13/11/11 ਦੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ 2020 ਨੂੰ ਇਹ ਫਾਈਲ ਲੌਂਚ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੈਡੀਕਲ ਰਿਸੀਵ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਮੈਡੀਕਲ ਆ ਦੋਸਤੋ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ 30/11/2020 ਨੂੰ ਰੀਅਪਲਾਈ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੇਸ। ਇਹ ਵੀ ਰੀਅਪਲਾਈ ਵਾਲਾ ਕੇਸ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕੇਸ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਿਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਐਂਡ 30/11/2020 ਨੂੰ ਇਹ ਕੇਸ ਫਾਈਲ ਲੌਂਚ ਹੋਈ ਸੀ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਇਸ ਵਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਆਲਮੋਸਟ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨਵੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਹੀ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੇਸ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੰਥ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਨਵੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਹੀ ਕੇਸ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਐਂਡ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਆ ਇਹ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਅਜਨਾਲਾ ਤੋਂ ਨੇ, ਇਹ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਹੋਣੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਡੀਕਲ ਮੈਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਹੋਇਆ ਉਹ ਇਸੇ ਮਹੀਨੇ ਰਿਸੀਵ ਹੋਇਆ, ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰੀਕ ਆ ਜੀ 20 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਮੈਡੀਕਲ ਰਿਸੀਵ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦਿਨ ਇਹ ਮੈਡੀਕਲ ਰਿਸੀਵ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ 30/11/2020 ਨੂੰ ਰੀਅਪਲਾਈ ਕੇਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਡੀਕਲ ਵੀ ਯਾਨੀ ਜਨਵਰੀ 2020 ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਗਲਾ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦਾ ਕੇਸ ਆ, ਫਰੈਸ਼ ਕੇਸ ਸੀ, 21/11/2020 ਨੂੰ ਫਾਈਲ ਲੌਂਚ ਹੋਈ ਸੀ ਦੋਸਤੋ, ਐਂਡ ਜਨਵਰੀ 2020 ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਡੀਕਲ ਆ ਗਿਆ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੈਡੀਕਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਊਗੀ। 18/11/2020 ਨੂੰ ਰਾਜਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦਾ ਕੇਸ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਫਰੈਸ਼ ਕੇਸ ਸੀ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕੇਸ ਅਪਲਾਈ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਡਿਮਾਂਡ ਹੋਈ ਆ, ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵੇਰੇ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਮੰਗ ਲਿਆ, ਐਂਡ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ PPR ਰਿਕੁਐਸਟ ਵੀ ਆ ਜਾਊਗੀ। ਇਹ 6 ਕੇਸ ਉਹ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਜਿਹੜੇ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਕੱਲ੍ਹ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰਾਨ 5 ਮੈਡੀਕਲ ਕੱਲ੍ਹ ਰਿਸੀਵ ਹੋਏ ਸੀ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ, ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਹਜੇ ਤੱਕ 1 ਮੈਡੀਕਲ ਰਿਸੀਵ ਹੋਇਆ ਸਾਨੂੰ। ਐਂਡ ਜੋ ਮੈਂ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਦੀ ਤਦਾਦ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਤਕਰੀਬਨ ਐਵਰੀ ਡੇ 5-10, 5-7, 5-10 ਰਿਜ਼ਲਟ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਨਵੰਬਰ, ਸਪਟੰਬਰ, ਅਕਤੂਬਰ, ਨਵੰਬਰ ਅਤੇ ਦਸੰਬਰ। ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਦੇਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਇਹ ਲੌਂਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਾਈਲ 2020 ਦੀਆਂ ਲੌਂਚ ਹੋਈਆਂ ਫਾਈਲਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੈਕਲੌਗ ਆ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਉਵੇਂ ਹੀ 2021 ਦੀਆਂ ਫਾਈਲਸ ਚੱਕਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਡਨ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨੇ 22 ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਸੀ ਦੋਸਤੋ, 22 ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫਾਈਲ ਲੌਜਮੈਂਟ ਡੇਟਸ ਕੀ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ। ਹਰਮੀਤ ਕੌਰ ਹੋਣਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਸਟੈਂਪ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ ਇਹ 12/10 ਯਾਨੀ ਕਿ 12/10/2020 2021 'ਚ ਲੱਗੀ ਸੀ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਜਨਵਰੀ 21 'ਚ ਆਇਆ, ਜਨਵਰੀ 21, 2022 ਨੂੰ, ਯਾਨੀ ਅੱਜ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਰੂਵ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਸਕਸੈਸ ਰੇਸ਼ੋ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੀ 70% ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਇਸ ਵਕਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ। ਬੜਾ ਹੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਕੇਸ ਨੂੰ ਡੀਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਹੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਟੀਟਿਊਡ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਡੀਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਲ ਲੌਜਮੈਂਟ ਡੇਟ ਆ ਉਹ 12/10/2021 ਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 12 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਫਾਈਲ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਤਕਰੀਬਨ 2.5 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆ ਗਿਆ। 12/10/2020 ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਸੀ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦੀ ਫਾਈਲ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਹੀ
जनवरी 21 2022 साढ़े को पहुंचे। हरजीत कौर हुणां दी फाइल 14/10/2021 लगी सी, जनवरी 21 2022 साढ़े को रिजल्ट पहुंच चुका है। 27 December 2021 बलजिंदर कौर की फाइल लगी सी, इन्हों का रिजल्ट भी जनवरी 20 यानी कल साढ़े को विजिटर वीजा का रिजल्ट आ गया। 29 December 2021 दलजीत कौर का केस लग्या, जनवरी 2022 साढ़े को रिजल्ट आ गया, पीपीआर रिक्वेस्ट आ गई। मनजीत कौर हुणा दा फाइल लॉज हुई सी 15 January 2022, यानी कि 15 January कुछ दिन पहला ही सिर्फ असी इन्हां दी फाइल लॉज की सी, ते इन्हां दा रिजल्ट भी कल सानू जनवरी 2022 साडे कोले इन्हां दा पहुंच गया सी रिजल्ट, यानी कि कुछ क दिनों दे विच ही रिजल्ट दिता। सो कह सकते हैं कि हाई कमीशन काफ़ी फास्ट प्रोसैस कर रहा विजिटर वीजाज में। जनवरी 19 सानू ये रिजल्ट मिलया आ, अमनदीप सिंह उन्हां दा विजिटर वीजा का फाइल लॉज हुई सी 5 January 2022, फाइल लॉजमेंट डेट आई 5 January 2022 एंड 19 January सानू इन्हां दा पीपीआर रिक्वेस्ट आई सी। हरमिंदर सिंह होना दा फाइल लॉजमेंट डेट आई 17/12/2021 एंड जनवरी 2022 सानू इन्हां दा रिजल्ट आ गया सी, कल साडे कोल इन्हां दी पीपीआर रिक्वेस्ट आई सी। फाइल लॉजमेंट डेट आ जी 17/12/2021 खुशवंत कौर का एंड 2022 यानी कि जनवरी 20 तरीक कल दे दिन सानू इन्हां दी पीपीआर रिक्वेस्ट आई सी। फाइल लॉजमेंट डेट आ जी 29/10/2021 गुरदीप कौर, इन्हां दा साडे कोल वीजा आया जी जनवरी 19 यानी कि परसों दे दिन साडे कोल इन्हां दा रिजल्ट आ गया सी। फाइल लॉजमेंट डेट आ जी 24/12/2021 24 December भगवान सिंह होना दा जनवरी 20 2022 साडे कोल पीपीआर रिक्वेस्ट आ गई सी। फाइल लॉजमेंट डेट दा दोस्तों 19/10/2021 लवप्रीत सिंह, इन्हां दी फाइल लॉज हुई सी 19/10 एंड इन्हां दे 19 January 2022 साडे कोल रिजल्ट आ गया सी। 19/10/2021 राजेंद्र कौर उन्हां दा साडे कोल 19 January 2022 साडे कोल रिजल्ट आ गया सी। फाइल लॉजमेंट डेट आ जी 18/10/2021 रमेश शर्मा दा जनवरी 18/2022 18 January यानी कि कल 2021/24 साडे कोल इन्हां दा रिजल्ट आ गया सी। फाइल लॉजमेंट डेट आ दोस्तों 18/10/2020 पूनम राणी जनवरी 18 इन्हां दा साडे कोल रिजल्ट आ गया सी। फाइल लॉजमेंट दोस्तों डेट आ दोस्तों 29 अक्टूबर एंड इन्हां दा रिजल्ट सानूं मिलिया 19 January। सो ये जे मैं सारे केस तुहाडे नाल डील करन लग जां, सारे जनवरी दे तुहानूं विजिटर वीजा दिखा देवां तां 100+ हो जाणगे। जे मैं विजिटर कल्ले विजिटर वीजा की सक्सैस रेशो गल करां तां 70% तो उपर विजिटर वीजा की इस वक्त सक्सैस रेशो चल रही है एंड ओपन वर्क परमिट की जी सक्सैस रेशो वो डिपेंड करती है तुहाडी फाइल लॉजमेंट, तुहाडे फाइल की प्रेजेंटेशन, तुहाडे फंड्स की प्रेजेंटेशन, तुहाडे रिलेशनशिप प्रूफ्स की प्रेजेंटेशन के उत्ते। दोस्तों जदों भी आपदी तुसीं कंसल्टेंट नूं चुनना, जदों तुसीं थर्ड पार्टी की चोन करनी है, उहदे लई सब तो इंपोर्टेंट चीज़ है कि एक्सपीरियंस किन्ना का उस इंसान नूं, किन्ने केस उहदे हत्थों निकल चुके ने, किन्ने केस उहने डील कर ले हुण तक, इन्हां सारियां चीज़ां उत्ते खड़े ने। स्टूडेंट वीजा दोस्तों दो कोर्स समझाए, एक कॉलेज दस्सिया जिन्हें पैकेज करना उन्होंने पैकेज कर लिया, किसी भी तरीके की इनफॉर्मेशन जो तुहाडे कोल हैगी उह प्रोवाइड करती। पहली गल तो कंसल्टेंट्स के जिहड़े पूरे रखे हुए बच्चे ने मिलते हैं वो दस देंगे ने तुहानू, आपां फाइल नूं लॉन्च कर देंगे। दोस्तों सब तो इंपोर्टेंट पार्ट है प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन के जो तुम स्टूडेंट वीजा की गल करोगे, एजुकेशन प्रोग्रेशन, कोर्स की चोन, उस तो बाद कॉलेज की चोन, उस तो बाद स्टेटमेंट ऑफ परपज, यह सारिया चीज़ों का खासम खास ध्यान साढ़े लिए रखना जरूरी होगा। पर उस तो पहला भी जी ड्यूटी है एक कैंडीडेट की ड्यूटी है वो ये आ कि असी जे सानू 6 in each की रिक्वायरमेंट है ना 10+2 तो बाद, तो आप 6 in each के बैंड स्कोर लैके ही आपके कंसल्टेंट को जाइए। देखो आपके केस के नाल आपके आपके जीवन के नाल खिलवाड़ ना करो, जुआ ना खेडो, प्रॉपरली गाइड होवो, गाइडेंस लवो। जगह जगह कंसल्टेंट बैठे ने, एक नूं विजिट करने की बजाय 10-15 नूं विजिट करके सब तो इनफॉर्मेशन कलैक्ट करो, उस तो बाद चोन करो कि इनफॉर्मेशन जी थोड़ा मिल गया
कि वह एक तजर्बेकार कंसल्टेंट वालों दिती गई है कि वो कोई तजर्बा झलकता यह तो नहीं है कि गधा घोड़ा बराबर कर कर तुरी जाते हैं सबू एक रस्सी ही बनिया तुरे जा रहे हैं। दोस्तों बड़िया चीज़ा ने अज जो चल रही इंडस्ट्री के आप उन्होंने सारिया खत्म करने के लिए थोड़े हाथ सब तो वड्डी यह डोर आ जो तुम खत्म करनी चाहो जे तुम अज वर्कआउट करो जे तुम अज सैल्फ स्टडी करके कंसल्टेंट को जाओ जे थोड़े को सवाल होजे सवाल हो जे थे कंसल्टेंट न फिर ही जवाब दे पावे कि जे उन्होंने चार काने वो पले ने जो वो आप अप टू डेट अप टू सैकेंड रहा नहीं तो फिर कोर्स भी एक ही कॉलेज भी एक ही है तुसी अंडर ग्रैजुएट डिप्लोमे ले जाना पोस्ट ग्रैजुएट डिप्लोमे ले जाना मैटर नहीं करता तुहाडी एजुकेशन की आ तुहाडी अकैडमिक प्रोफाइल की आ बस एक कोर्स आ अर्ली चाइल्डहुड ते एक कॉलेज आ उहदे विच ही हरेक नूं पा दिओ तुसी चाहे पोस्ट ग्रैजुएट डिप्लोमा ले जाना सी तां वी तुहानूं अर्ली चाइल्डहुड तुहाडी भावें एजुकेशन अंडर ग्रैजुएट आ चलो फिर तां अर्ली चाइल्डहुड पाउणी पाउणी सी इह नहीं देखणा कि मैडिकल स्ट्रीम दे विच किहड़े कोर्स के नंबर घट ने मेरे किहड़े सबजैक्ट के नंबर ज़्यादा ने हर चीज़ हाई कमिशन ने चैक करनी है जो आप डीप जाके जो आप हाई कमिशन के काम में समझने की कोशिश करा उन्होंने काम के तरीके समझने की कोशिश करा तो वह बड़ी ही अज ध्यान दे नाल एजुकेशनल प्रोफाइल में चैक करते हैं तो सारा जोर जिहड़े बच्चों ने हजे एग्जाम देने ने वो आपका सारा फोकस आपकी पढ़ाई वल दे उस तो बाद आयल्स वल दे फिर कंसल्टेंट की चोन वाल दें दूसरे वो बच्चे जिन्होंने ओपन बुक अपॉइंटमेंट लिए आपके केस अपलाई करने हैं। दोस्तों मैं बार बार बेनती करता हूँ कि जेडे व्याहे हुए हैं वो आपके व्याह शो करके केस लाओ प्लीज़ पैकेज जिहड़े करते हैं आपकी फाइल जरूर चैक कर लिया करो जो थोड़े नाल कोई पैकेज करता कि थोनू वो कुवारे लिख के तो नहीं भेज रहा कि थोड़ा अनमैरिड प्रोफाइल के नहीं भेज रहा। कल मैं खन्ने बैठा सी एक बठिंडे तो मेरे को केस आया बठिंडे की एक कंपनी आ 2.5 साल पुराने विआह नूं अनमैरिड प्रोफाइल बना के उहदा हाई कमिशन दे विच भेजता कुड़ी नाल पैकेज कर लिया प्राइवेट कॉलेज दे विच बच्चे नूं भेजता जिथे जिहदी फीस 8,000 डॉलर 17 लाख रुपया दा पैकेज सी उहदे नाल चलो पैसे जिहड़े लैणे सी लै ले पर जिहड़ा 2.5 साल पुराना विआह उहनां दा जिहड़ा 2.5 साल पुराना रिश्ता सी उह वी हाई कमिशन दे निगाह दे विच जीरो करता कुड़ी नूं कुवारी दर्शाता हुण तुसीं दस्सो मुंडा ओपन वर्क परमिट आपदा किवें अपलाई करूगा या कल नूं कुड़ी आपदे प्रोफाइल दे विच आपदे हसबैंड नूं किवें शो करूगी सारा काम उहनां नूं हुण मुढ़ तों दुबारे करना पऊगा। सो एक लिख एक कंसल्टेंट वल्लों लिखण विच कीती गई गलती नूं दा खमियाजा जिहड़ा उहनां नूं पता नहीं हुण किवें वह भरनगे किवें वह पूरा करनगे कैंडीडेट। सो यह छोटिया छोटिया जिहड़ियां गलतियां ने लेखां नूं बहुत छोटिया लगदियां ने कंसल्टेंट भी इहनूं बहुत छोटी बना के पेश करते हैं थोड़े मूहरे अक्सर ही हुण जदों उहनां नूं कहा गया तुसीं कुवारे लिखता तो कह रहे हैं कोई नहीं जी बाद चों अपडेट हो जाता हुंदा तुसीं मैनूं यह दसो भी हाई कमिशन जिहड़ी उहनां दी भूआ दा पोता कि वह जदों चाहुणगे उदों ही कुवारे लिख के भेज देणगे ते जदों चाहुणगे आएं कह देणगे नहीं जी इह कुवारे नहीं सी उह तों व्याहे होए सी। दोस्तों इहनूं मिस रिप्रजेंटेशन कहिंदे आ अंडर द सबसैक्शन A40 5 साल का बैन इंप्लीमेंट हुंदा मिस जे तुसीं मिस रिप्रजेंट करदे हाई कमिशन नूं जे तुसीं पहला उन्हें आपके आप को कुवारे दर्शा रहे हैं जो कि व्याहे हुए थे एंड उस तो बाद हाई कमिशन को अच्छ असं व्याहे हुए हैं उन्होंने डेटा के ही तो यह मिस रिप्रजेंटेशन कंसिडर होगा। तो A40 के अंडर दोनों कैंडीडेट्स उत्ते स्पाउस उत्ते भी तो कैनेडा पढ़ रहे स्टूडेंट उत्ते भी 5 साल का बैन इंप्लीमेंट होकर आऊगा। सो दोस्तों जो थोड़ा कंसल्टेंट ही कहता हूँ एयरपोर्ट से जाके अपडेट कर दौ मैरिज कनेडा पहुँच के अपडेट कर दौ मैरिज ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है हाई कमिशन का। हाई कमिशन का यह CIC की डिमांड आ जे थोड़ा विआह केस लाने तो पहला होया तो तुसी फॉर्म के मैरिटल स्टेटस नूं अपडेट करना आ मैरिटल स्टेटस आपका उहदे प्रूफ्स कुछ सानूं भेजने ने मैरिज सर्टिफिकेट भेजना आ जे थोड़ा प्रोसैस दौरान विआह हो जाता फाइल लगन तो बाद विआह हो जाता तो तुम हाई कमिशन नूं वैब फॉर्म के जरिए आपके प्रूफ ऑफ मैरिज भेज के उन्होंने दसना आ कि तुम विआहे गए हो यह जरूरी आ। जे तुम इन प्रोसैस भी हो जे थोड़ा केस अंडर प्रोसैस भी हो फिर भी तुम दसना होंदा एनी चेंज इन योर मैरिटल स्टेटस फैमिली स्टेटस डैथ और बर्थ ऑफ अ फैमिली मैंबर चेंज ऑफ एड्रेस चेंज ऑफ जॉब प्रोफाइल चेंज ऑफ ईमेल चेंज ऑफ फोन नंबर हर चीज़ की अपडेशन हाई कमिशन में देनी होंगी है। सो दोस्तों ये सारिया चीज़ा सीखने आदि ने तजर्बे आदि ने किसी भी तरीके की
कोई भी गल कंसल्टेंट वालों कही गई जी आपके लैवल के उत्ते जाके सीआईसी को चैक जरूर कराया करो। बड़िया बड़िया कंपनियां मतलब अपने आप को ब्रांड कहाने वाली कंपनियां बच्चों के मैरिटल स्टेटस लको लको के अनमैरिड शो कर करके केस ला रहे हैं। जे जिथे जाके भी मैं बैठना घट्टो घट दो तो तीन प्रोफाइल मैं हर टाइम आते हैं जिहड़े ये आके कहिंदे ने जी असी तां कहा सी साडे विआह अपलोड कर दो, असी तां कहा सी असी विआहे होए आ पर कंसल्टेंट कहिंदा वीजा नहीं आउणा इस करके बाद चो अपडेट कर देंगे, एयरपोर्ट ते जाके अपडेट कर दिओ। ऐसा कोई प्रोसैस ही नहीं है दोस्तों। जे तुसी बाद च अपलोड करदे आ ना वैब फॉर्म भर के वीजा आने तो बाद जिहड़ी ईमेल आउंदी एंबेसी वल्लों रिवर्ट दे विच उहनूं पढ़ो ध्यान दे नाल ते आपदे कंसल्टेंट दी वी धौण फड़ के फोन दे मूहरे करके उहनूं वी पढ़ाओ वी इह देख की लिखिआ एंबेसी ने। वैसे स्पष्ट शब्दों में यह दसदी है कि जिहड़ी यह चीज़ सी यह अज असी अपडेट नहीं कर सकते क्योंकि असी तुहाडी फाइल के उत्ते डिसीजन बना चुके हैं एंड तुहाडी फाइल टैक्निकली क्लोज हो चुकी है। डिसीजन बनने तो बाद हुणे अपडेट नहीं हो सकती। हुण तुसीं नैक्सट टाइम जो भी कोई केस अपलाई करोगे उहदे दौर विच ही तुसीं आपकी फाइल के आपकी मैरिटल स्टेटस में अपडेट कर सकते हो हाई कमीशन में। सो दोस्तों सारिया चीज़ा तजर्बे नाल ते पढ़न नाल ते अप टू डेट रहन दे नाल आउंदियां ने। सो तीसरी जी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं दसन लग्या FSW फैडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम जो चल रहा हाई कमिशन ने बैकलॉग इकट्ठा होया करके बैकलॉग TRV तो सॉरी TR to PR वाले जी परमानेंट रेजिडेंसी 75 नंबर के उत्ते जिन्ने केस लगे से वह बैकलॉग एंड अफगानिस्तान के जिहड़े जिहड़े उत्थों दे रिफ्यूजी नूं सैटलमेंट प्लैन जिहड़े कैनेडियन हाई कमिशन दे रहा उन्होंने लैके जिहड़ा फाइल का बैकलॉग इकट्ठा होया उसनों मद्देनज़र रखते हुए उस वर्कलोड के करके हाई कमीशन चाहता आ FSW जिहड़े फाइल प्रो अंडर प्रोसैस ने जां अंडर प्रोसैस होणगियां उन्हां दा समां वधा के 36 महीने कर दिता जाए। उन्होंने इमीग्रेशन मिनिस्टर नूं इह रिक्वेस्ट पाई आ, मेमोरेंडम भेजिआ आ कि इहदे उत्ते इमीग्रेशन मिनिस्टर गौर करे। हो सकदा आउण वाले दिनां दे विच FSW विच केस अपलाई कीते हुए ने जां जिहड़े होणगे उन्हां दा समां वधा के 36 महीने कर दिता जाए। सो दोस्तों चौथी जी सब तो इंपोर्टेंट चीज़ आ आर्टिफिशियल इंटैलीजेंस के राही जो कैनेडा ते कैनेडा हाई कमिशन ने इंडिया ते चाइना के स्टूडेंट वीजा नूं डील करना शुरू किया उहदे करके थोड़िया बहुत प्रॉब्लम्स कैनेडियन ते चाइनीज इंडियन ते चाइनीज स्टूडेंट्स नूं फेस करनिया पै रही ने जिवें कि डेटा मिक्स मैच हो जाना जिहदे करके अज मेरी मतलब ईवन मेरी कजन कह लो जिहदा मैं केस अपलाई किया सी केस उहदा सी TR भी चाहिए थी उन्होंने वह इंडिया आई हुई थी कोरोना टाइम के फस गई थी इस करके जो वीज़ा से वह जो स्टिकर से वह एक्सपायर हो गया सी एंड तुम्हें पता होना चाहिए कि ट्रैवलिंग डॉकूमेंट होंगे स्टिकर वो तो बिना तुम ट्रैवल नहीं कर सकते। सो मैं वह केस TRV ले हाई कमिशन भेजा से एंड हाई कमिशन के आर्टिफिशियल इंटैलीजेंस करके मिक्स मैच हो जाने के करके उन्होंने PFL इशू करती। PFL तो भाव होंगे कि उन्होंने कहा कि तुम कुछ गलत सामू भेजा आ जिद दस दिन का समा देंगे क्योंकि क्लैरिफिकेशन दो नहीं तो असं तुम्हें 5 साल के लिए बैन कर देवे। ये सारिया चीज़ा डेटा मिक्स हो जाना कई बच्चों की बायोमैट्रिक्स ऑलरेडी चढ़ी होंगे ने पहला अपडेट हुए होंगे ने कई बच्चों बायोमैट्रिक्स लैटर ही नहीं आती कई बच्चों बायोमैट्रिक्स करवा देंगे ने वह पहुँचते ही नहीं उत्थे तक योजे कुछ तकनीकी गलतियां तकनीकी प्रॉब्लम्स हाई कमिशन फेस कर रहा। हाई कमिशन का चलो कर ही रहा आपके लैवल से असं भी फेस कर रहे हैं पर सानू सारे ये चीज़ा समझनिया पैनगियां एक तकनीकी गलतियां ने यह जो आ जाएगा होंगे इन्होंने लैके पैनिक ना होया करो आराम के नाल चीज़ा हल हो किसी कंसल्टेंट हाथ नहीं है इन चीज़ों हल करना यह हाई कमिशन आपके साइड तो हल करूगा। आप बेनती कर सकते हैं लिखती रूप के पा सकते हैं आपकी प्रॉब्लम तो जाणू करवा सकते हो कदों हल करे किन्ने टाइम च हल करे सब उन्हों के हाथ आ सब उन्होंने वस आ। सो दोस्तों इन्ना कहता मैं खिमा दर्जा चुका जी धन्यवाद।